Hi, good evening everyone. Welcome to another session. So our topic for today is how to say no. Though the word is really simple, but it is difficult. At many times it becomes impossible also to say no. And many people are not even able to say no even. So what to do at that time when you are in a situation and you have to say no? So that's what we all are going to discuss today. I will just say that we have seen people spending the whole life and the life ends, but they are not able to understand that why couldn't they say no. It's such a simple word, but why we are not able to say it? There are many reasons for it. Let's look at it. The first and the foremost reason why we are not able to say no. We all have family, we all have friends, we all have relatives, we all have our loved ones. So when we are with them, we are somehow emotionally attached to them. We are dependent also on them on many issues of life and in different aspects of life. And then we think that if I say no to them, maybe in my time of need they will not be there, right? So we wonder that whether we should say no or not, and we enter into a state of dilemma. It's like almost a confused state. So sometimes we are not in a condition, then even say yes and we go ahead the way they are saying. Ultimately what happens? It affects our health, it affects our mind, and it affects our relations also. Why do we need to say no? That's the most important thing. We all know that in India and in abroad, stress is the disease which is affecting the people a lot. Along with stress, anxiety has come up, where people complained of palpitations and they have breathlessness and a sort of restlessness, and they are not sure why is it happening. And another common thing is insomnia. So everybody thinks that have a pill, sleep and it will be okay. But sometimes people start having one pill, then they keep on adding 2, 3, 4 pills, and then the time comes when no pill affects and they do not get sleep. But they do not know why is it happening. And we have seen that the major cause of insomnia is that we have lots of thoughts and worries going on inside our mind, and we do not know why do we have these worries. One of the reasons is that we do not know how to say no. We are rather not able to say no because we feel that if we say no to someone, we may offend the other person. एक छोटा सा फीलिंग कि अगर मैंने किसी को ना कह दिया तो शायद मैं उसको हर्ट कर दूँ, वो कहीं ना कहीं हमें हर्ट कर देता है. हम ये भूल जाते हैं कि अगर हमने किसी और को प्यार करना है तो सबसे पहले हमें अपने आप को प्यार करना आना चाहिए. अगर हम अपने आप को हर्ट करके कोई भी काम कर रहे हैं तो वो तो काम कभी सही होगा नहीं ना. सो दैट विल कॉज अनदर प्रॉब्लम इन आवर लाइफ, एंड दैट्स व्हाट वी नीड टू रियलाइज एंड रिमेंबर इट. सो हम कैसे सिचुएशन को हैंडल करें और क्या ऐसा करें जिसमें हम दूसरे को भी ना हर्ट करें और खुद भी ना हर्ट हो. तो कहा जाता है किसी सिचुएशन में हमें अपनी लाइफ को हार्ट का यूसेज ज़्यादा करना है और किसी सिचुएशन में हमें माइंड का यूसेज ज़्यादा करना है. अब हमें ये नहीं समझ आता कि हमने हार्ट को कहाँ यूज़ करना है, अपनी फीलिंग्स को कहाँ यूज़ करना है और कहाँ हमने अपने माइंड को, मेंटल आस्पेक्ट को यूज़ करना है. एंड वी रिमेन कन्फ्यूज मोस्ट ऑफ द टाइम. सो होता क्या है कि हमें जहाँ पे ना कहना है वहाँ पे हाँ कह देते हैं, और जहाँ पे हाँ कहना है वहाँ पे हम कुछ भी नहीं कह पाते. एज अ रिजल्ट हम सोचते हैं कि हमने ऐसा क्यों किया. बहुत बारी हम ना इसलिए भी नहीं कर पाते हैं. बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि अगर मैंने ना कह दिया तो मेरा तो सोसाइटी में कोई सर्कल ही नहीं रह जाएगा. पीपल विल नॉट कम टू नो. और जहाँ तक मुझे पता है कि एक बारी एक सेशन चल रहा था तो उसमें बात हो रही थी ओवर ईटिंग करने की.
सो आई आस्क्ड ऑल द पार्टिसिपेंट्स कि आप लोग ओवर ईटिंग क्यों करते हैं. तो वन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स सेड, क्योंकि हमने अपने रिलेटिव्स को प्लीज करना होता है. आई सेड, रिलेटिव्स को प्लीज करने के लिए आप ओवर ईटिंग करते हैं? तो वो कहते हैं यस, हम जब भी हमारे घर में रिलेटिव्स आते हैं, हम स्पेशली पंजाबियों के तो रिलेटिव्स सारे अब्रॉड है ही हैं, NRIs है ही हैं, तो वो जब भी घर इंडिया आते हैं तो वो पंजाबी फूड की डिमांड करते हैं, तो उनको खिलाने जाते हैं तो हमें भी उनके साथ खाना पड़ता है. वी नीड टू रिमेंबर दोज पीपल, दे कम टू पंजाब फॉर जस्ट अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. तो वो अगर एक महीना यहाँ पे है तो वो सिर्फ एक महीना यहाँ का फूड खा रहे हैं, बाकी टाइम तो दे ईट हेल्दी फूड देयर. बट हम क्या करते हैं, हम 11 महीने भी अनहेल्दी फूड खाते हैं और वो लोग आते हैं तो उनके साथ और खाते हैं, अल्टीमेटली हमारी हेल्थ इफेक्ट होती है. सो वी नीड टू रियली ऑब्जर्व कि हम लोगों को प्लीज करने के लिए क्या क्या कर रहे हैं. इतना हद तक प्लीज नहीं करना कि अल्टीमेटली हमारी हेल्थ इफेक्ट होनी शुरू हो जाए. एक और चीज़ है, अगर आप देखें तो इंडिया में डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन और हार्ट की एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं. और अगर हम रूट कॉज ढूंढने लगे, अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे कि व्हाट इज़ द रूट कॉज ऑफ हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ एंड हार्ट एलिमेंट्स इन इंडिया, दैट्स द अनहेल्दी ईटिंग हैबिट्स. अब अनहेल्दी ईटिंग हैबिट्स क्यों होती है? क्योंकि हम अपने रिलेटिव्स को प्लीज करते हैं, अपने गेस्ट को प्लीज करते हैं और हमें ना कहना नहीं आता है और हम उनके साथ खाते हैं. आई थिंक अगर हम ना कहेंगे तो शायद हम अपनी भी हेल्थ को बचाएंगे और अपने रिलेटिव्स की भी हेल्थ को बचा देंगे. हम इस तरह से क्यों नहीं सोचते? नाउ द सिचुएशन कम्स, हम ये डिसाइड कैसे करें कि हमें ना कहना है? यू नो, अ सिंपल थिंग इज दैट व्हेन यू नो सर्टेन गेस्ट्स हैव कम टू योर हाउस एंड यू हैव टू डिसाइड कि मुझे उनके साथ बैठ के जंक फूड खाना है कि नहीं खाना है. वट एवर दे आर ईटिंग बिकॉज दे हैव कम फ्रॉम अब्रॉड, दे वॉन्ट टू टेस्ट इंडियन फूड, वेरी गुड, उनके लिए ऑर्डर कीजिए. बट आप अपने आप से पूछिए कि इज़ इट गुड फॉर माई हेल्थ? अगर आपका हेल्थ अलाउ करता है तो प्लीज़ खाइए. बट इफ़ यू आर ऑलरेडी सफरिंग फ्रॉम 1, 2, or 3 डिजीजेस, आई थिंक आपकी हेल्थ ही आपको कह रही है कि नहीं खाना चाहिए. तो यू नीड टू से नो बिफोर यू एंड अप ईटिंग लॉट्स ऑफ पिल्स, लॉट्स ऑफ मेडिसन्स. प्लीज सेव योर हेल्थ, हेल्थ इज वेल्थ. अगर हम अपनी हेल्थ को ही नहीं बचा पाए लोगों को खुश करने में, नोबडी विल कम. एक छोटा सा एग्जाम्पल बताऊंगी कि एंड आई थिंक इट्स अ केस विद मैनी मदर्स इन इंडिया. एक लेडी हमारे पास आई तो उसने बोला कि मैंने हर समय अपने बच्चों की बहुत अच्छे से हेल्प सेवा की है, अपने घर वालों की, अपने हस्बैंड की, अपने इन लॉज की, एंड आई हैव बीन अ वंडरफुल वाइफ. सो वी सेड वेरी गुड. एंड शी सेड बट अब एक प्रॉब्लम आ रहा है, लाइक शी इज़ अराउंड 62 or 63. तो हमने बोला कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है? शी सेड कि अब मेरी सेहत अलाउ नहीं करती है, बट मेरे घर वाले मेरे पे डिपेंडेंट हैं और मुझे उनका उतना ही खुश करने की आदत पड़ी हुई है, उनकी हर डिमांड पूरी करने की. तो हमने कहा फिर आपको क्या प्रॉब्लम आ रहा है? तो वो कहते हैं कि मैं उनको उतनी डिमांड्स नहीं पूरी कर पा रही हूँ, तो वो मेरी हेल्थ इफेक्ट हो रही है. So we just suggested her, from tomorrow just start saying no, that I cannot do any work for you and I need rest, my body needs to take rest. So she said okay fine. The next day she came in the evening and she said, आपने हमें ऐसा बात क्या सिखा दिया? मैंने अपने घर में अपने बच्चों को, अपने हस्बैंड को, अपने इन-लॉज को बोला कि मैं नहीं काम कर सकती हूँ, तो everybody was offended. और सब लोगों ने ऐसा बोला कि तुम हमें प्यार नहीं करते हो. जस्ट से, एंड दैट लेडी वेंट इन टू गिल्ट. उसको गिल्ट हुआ कि मैं अपने घर वालों की सेवा नहीं कर पाती हूँ, एंड फर्दर इट एडेड ऑन टू सो मेनी डिजीजेस इन हर बॉडी जस्ट बिकॉज यू कुड नॉट से नो. एक छोटा सा ना कह पाना उसकी हेल्थ को इतने बुरे से इफेक्ट किया. जब उसको रियलाइज़ हुआ कि मुझे तो ना कहना है, तब तक उसके घर वालों ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया उसका ना, और अल्टीमेटली उसको सफ़र करना पड़ा. वी नीड टू सी दिस, वी रियली नीड टू लुक एट इट. एंड देन आई रिमेंबर एक बार ही आई वॉज इन लवली यूनिवर्सिटी टीचिंग टू स्टूडेंट्स ऑफ इंजीनियरिंग ग्रुप, राइट. सो वहाँ पे हम स्टूडेंट्स का जब इंट्रोडक्शन लेते हैं इन द बिगनिंग ऑफ द बैच,
So it was a class of near about 50 students, and that was a class of all the scholars. So लवली यूनिवर्सिटी में जो स्कॉलर्स होते हैं स्टूडेंट्स उनको अलग बैच दिया जाता है ऑल द इंटेलेक्चुअल स्टूडेंट्स दे स्टडी इन अ डिफरेंट सेक्शन. तो उन सबका जब इंट्रोडक्शन हो रहा था तो मैंने उनको बुला के एक एक से पूछा कि आप जो इस फील्ड में आए हो इज़ इट बाय योर चॉइस. एंड आउट ऑफ 50 स्टूडेंट्स 45 स्टूडेंट्स सेड दैट माय फादर वांटेड मी टू जॉइन इंजीनियरिंग और माय मदर वांटेड मी. आई वॉज शॉक्ड कि 50 में से 45 बच्चे अपने पेरेंट्स के कहने पे ये करियर चूज कर रहे हैं. और आई सेड व्हाई डिडंट यू डिसाइड एंड चूज योर करियर ऑन योर ओन. दे सेड हमारे में अपने पेरेंट्स को ना कहने की हिम्मत नहीं है. एंड आई वॉज लाइक ओ गॉड आप लोग अपना पूरा करियर इन पे डिपेंड कर जाएंगे. कहते ऐसा ही है हमारे पास कोई और चॉइस नहीं है. हम अपने पेरेंट्स को मना नहीं कर सकते. उन्होंने हमें बड़ा किया है. ओके बड़ा किया है हमारा बिल्कुल फ़र्ज है उनकी रिस्पेक्ट करना. बट आप ऐसी चीज़ को स्टडी कर रहे हैं जिसमें आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है उसका फ्यूचर क्या होगा. हम कभी भी उस काम को नहीं इन्जॉय कर पाते जिसमें हमारा इंटरेस्ट नहीं है. वी नीड टू सी कि क्या हमारे बच्चों को भी हम ये फोर्स कर रहे हैं या हमारी लाइफ में कोई चीज़ फोर्स की जा रही है. अगर फोर्स की जा रही है तो प्लीज़ राइट टाइम टू से नो. देन वी हैव ऑल्सो सीन लाइक क्योंकि हमारी पंजाबी फैमिलीज में ट्रेंड है कि फीमेल को खाना बनाना है और अगर उसको खाना नहीं बनाना आता उसको ज़बरदस्ती खाना बनाना होता है. तो जब हम उससे बोलते हैं कि आप ज़बरदस्ती खाना मत बनाइए आपसे जितना बनता है आप उतना ही बनाएं. तो व्हाट शी सेज इज लाइक अगर मैं खाना नहीं बनाऊंगी तो मेरे इन लॉज मेरी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे. एंड आई हैव सीन मैनी गर्ल्स वॉट दे डू इज वो ऑर्डर करती हैं बाहर से पैक्ड फूड आता है वो बाहर से ही उसका रैपर फेंक के बोल में डाल के उसको धनिए से गार्निश करके सर्व कर देती हैं और वो कहती हैं ये खाना मैंने बनाया है. आप सोचिए इस चीज़ को छुपाने के लिए कितना झूठ बोलती हैं. क्यों करना है हमने. और एक बारी जब हम ऐसा झूठ बोलना शुरू करते हैं तो फिर हम झूठ ही बोलते जाते हैं क्योंकि हम उसको करेक्ट नहीं कर सकते. व्हाई डू वी हैव टू से दिस. वी रियली नीड टू लुक इनटू इट. एक सिर्फ लोगों के सामने हमने ये इज्जत बचानी है कि मेरे बारे में क्या कहेंगे इन लॉज मुझे खाना नहीं बनाना आता. हम बाहर से खाना ऑर्डर करके इतना दिमाग लगा के उसको गार्निश करके प्रेजेंट करते हैं. No, we can simply say that I do not know how to cook and I want to learn. And that's what we need to say. So, agar hum ye soche ki hum log aisa kyun karte hain, if we go into the details, kaha jata hai ki 2 years se lekar 12 years tak jo hamara mindset ban jata hai ek bacche ka, hum waisa pattern develop kar lete hain. वो कैसा पैटर्न डेवलप कर लेते हैं कि सपोज़ जब हम छोटे होते हैं हमने अपने पेरेंट्स से कहा है कि आई वांट वन कार एंड द पेरेंट सेज दैट ये कार आपको क्या करना है बच्चा ये कार से क्या आप क्या करोगे. एंड वी लाई एंड देन वी लर्न दैट द पेरेंट इज़ नॉट सेइंग डायरेक्टली नो बल्कि पेरेंट हमें घुमा के ये बोलता है कि कार ऐसे नहीं ऐसे देना है तुम ऐसा कर लोगे तो तुम्हें कार मिल जाएगा. हम वही चीज़ अपने फैमिली से अपने रिलेटिव से पिक करते हैं और हम भी ऐसा ही झूठ बोलते हैं. हमने ये भी देखा है कि हमारे स्कूल में जब होमवर्क दिया जाता है एक टीचर होमवर्क देती है जो बच्चे आके ये झूठ बोलते हैं कि मैम मेरे घर में तो लाइट नहीं था और हमारे घर में बहुत सारी प्रॉब्लम था मैं इसलिए होमवर्क नहीं कर पाया टीचर उसको छोड़ देती है. और जो बच्चा सच बोलता है ना कि मैम मैंने नहीं होमवर्क किया बिकॉज़ मैं खेलने में बिजी था तो टीचर उसी को पनिशमेंट देती है. दैट मीन्स कहीं ना कहीं हमारे स्कूल में ही ये सिखाया जाता है कि झूठ बोलो. और हम देखते हैं कि झूठ बोल रहे हैं तो वाह वो तो बच्चा बच गया मैंने सच बोला तो मैं फंस गया. एंड दैट्स हाउ वी डिवेलप द हैबिट ऑफ लाइंग एंड नॉट बींग एबल टू से नो. बट सिचुएशन चेंज हो चुकी है. आज के टाइम में अगर हम अपने लिए नो नहीं बोलना शुरू होते हैं तो हमारी क्या क्या चीज़ इफ़ेक्ट होती है. सबसे पहले हमारी अपना स्टेट ऑफ माइंड इफ़ेक्ट होता है.
हम डिस्टर्ब्ड रहते हैं, हम सो नहीं पाते हैं, हम अपनी मर्जी से जो करना चाहते हैं वो नहीं कर पाते, एंड दैट रियली इफेक्ट्स. हमने कितनी सारी लाइक कहना क्या, मैं आप सब लोगों को भी कहूँ आप अपनी लाइफ को इंट्रोस्पेक्ट कीजिए. मैंने कितने सारी लेडीज़ को देखा है जो शादी पे जाती हैं, एंड व्हेन आई आस्क कि आपका अगर मन नहीं है तो आप शादी पे क्यों जा रहे हैं किसी की, एंड वो कहते हैं कि हॉर रिलेटिव्स क्या कहेंगे, शादी पे नहीं जाएंगे हम. अच्छा शादी पे जा रहे हैं तो फिर वहाँ पे कुछ भी ऐसा ऐसा खा के आएंगे, एंड देन दे विल से नेक्स्ट डे कि मेरा तबीयत ख़राब हो रहा है, तो देन आई आस्क कि आपने खाया क्यों, कहते अब जब शादी पे गए थे सबके साथ खड़े थे तो खाना तो था ही, और ना नहीं किया गया हमसे, देन इवन आई आस्क कि ऐसा क्यों करते हो आप, अगेन टू प्लीज अदर पीपल. हमने लोगों को खुश करना है, लोगों को खुश करके क्या कर रहे हैं, हम अपने आप को शायद दुखी कर रहे हैं. ऐसा ऐसा खुशी क्या होता है वेयर वी आर हर्टिंग आर सेल्स. सो उसी पार्टी में जाइए जहाँ आपका दिल कर रहा है, द पार्टी वेयर यू फील हैप्पी अबाउट इट, द पार्टी वेयर यू रियली इन्जॉय. तो जब मैं ऐसा किसी को बोलती हूँ ना तो पीपल से कि ऐसी तो कोई पार्टी नहीं होती है, फिर तो हम अकेले ही रह जाएंगे. तो कहा जाता है इट्स बेटर टू बी अलोन देन इन अ कंपनी विच वेयर यू नॉट हैप्पी. आप इस बात से क्यों डरते हैं कि आपको आपकी तरह के लोग नहीं मिलेंगे? मुझे ऐसे लगता है कि सब तरह के लोग हैं दुनिया में, इतनी बड़ी दुनिया है जहाँ पे ऐसे लोग हैं जिनके साथ आप पार्टी कर रहे हैं बट खुश नहीं हैं, वहाँ पे ऐसे भी लोग मिलेंगे जिनके साथ आप पार्टी करके खुश होंगे. बट आप जब एक जगह को ना कहेंगे तभी तो कुछ आगे बढ़ पाएंगे, देन ओनली वी विल लर्न कि हमने आगे जाना है. अब जो लोग भी अपनी लाइफ में ये सोच लेते हैं कि हमने अपनी हेल्थ की केयर करने के लिए हमने एक्सेस फूड नहीं खाना है, आप सोचिए आपने थोड़ी सी बारी ना किया आपको अच्छा लगता है कि वाह मैंने ना किया अपनी हेल्थ के लिए, राइट? जब आपको अच्छा लगता है अपनी हेल्थ के लिए, फिजिकल हेल्थ के लिए अच्छा लगता है, तो अपने मेंटल हेल्थ के लिए भी तो देखिए, उसके लिए भी अगर आपको कोई इफेक्ट कर रहा है, कोई आपको ऐसे बातें बोल रहा है तो आपको उसके लिए ना करना ही है, क्योंकि वो आपको मेंटली इफेक्ट कर रहा है और आप उससे डिस्टर्ब हो रहे हैं. सो लेट्स लर्न टू से नो. इट्स अ वेरी सिंपल वर्ड, या इट इज येट डिफिकल्ट, बट इफ वी स्टार्ट वर्किंग ऑन इट, वी स्टार्ट सेइंग नो, द फर्स्ट थिंग एंड द फोरमोस्ट थिंग वी गेट आउट ऑफ इट इज मेंटल पीस. बहुत बहुत ज़्यादा शांति मिलता है. एक और चीज़ बहुत अच्छी हमें मिलती है जब हम नो कहना सीखते हैं, हम इंडिपेंडेंट बनते हैं. अब देखिए कि कोई आपका फ्रेंड है, आपका रिलेटिव है, या कोई आपका रिश्तेदार है जो आपसे हर समय पैसे के लिए आपके ऊपर डिपेंडेंट है, जो आपसे पैसा मांगता है, मे बी इट इज़ योर किड हु इज़ ऑल द टाइम आस्किंग एंड डिमांडिंग फॉर मनी, उसका उसकी कभी क्लोथ्स लेने हैं, उसको कुछ भी लेना है ना, आप उसको हेल्प कर रहे हैं, मे बी आपका भाई बहन या फ्रेंड है, आप उसको पैसा देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं, एक टाइम के बाद आप भी कहेंगे कि आई कैन नॉट गिव यू इनफ मनी नाउ, बट तब तक आपका रिलेशन खराब हो जाएगा. यही डिफरेंस शायद हमारे इंडिया में और अब्रॉड में है. In abroad, when the child is almost like 12 or 13 years old, the parents do not keep the child. The children have to earn their own living. Parents say, no, we cannot afford your expenditure. हमारे यहाँ पे क्या होता है? बच्चा 1000 rupees pocket money मांग रहा है, ले लो. 2000, okay, ले लो. And we give that pocket money. The moment we start saying no to our children, कि तुम्हारी pocket money इतनी ही है per month, इसके ज़्यादा नहीं मिलेगी, and then the child learns, कि वो उसी तरह adjust करना सीखता है. But हमें no कहते हुए डर लगता है कि हमारा बच्चा क्या कहेगा. Another thing which really affects is like no क्यों नहीं कहते हैं बहुत सारे लोग, जब आपको कहा जाता है झूठ बोलने के लिए, यू नो, अपने एक फ्रेंड को या अपने भाई को या अपनी बहन को बचाने के लिए कहा जाता है कि इससे झूठ बोल दो, हम आराम से उससे झूठ बोल देते हैं. व्हाई कांट वी से नो टू द फ्रेंड कि मैं तेरे लिए झूठ नहीं बोलूँगा? हमारे अंदर हिम्मत क्यों नहीं आती है? किसी भी झूठ का साथ देना भी एक गलत बात होती है, हम भी फिर उसी झूठ का हिस्सा बन जाते हैं.
सो हमने किसी भी कोई चीज़ झूठ बोल रहा है, हमें उसको बोलना है कि सॉरी आई कैन नॉट से लाइ विथ यू, वी हैव टू से दिस. जब हम झूठ बोलने के लिए ही मना करते हैं तो अब हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं. सो हमें ये इस चीज़ को समझना है कि हमें लोनलीनेस से नहीं डरना है कि हम अकेले रह जाएंगे. हमें इस चीज़ से डरना है कि मेरी मेंटल हेल्थ, मेरी फिजिकल हेल्थ, मेरा अपना फैमिली, मेरा अपना पीस ऑफ माइंड सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है बिफोर एनीथिंग एल्स. हम छोटी छोटी चीज़ में भी ना नहीं कर सकते. अनदर एग्जाम्पल आई शेयर, लाइक हमारे ऑफिस में तो ये क्लीन करते हैं, द पीपल हु क्लीन द गटर इन द एरियाज, राइट, दैट बॉय के द क्लीनर, द सफाई कर्मचारी, ही केम कि मुझे 200 rupees पर मंथ टिप चाहिए. तो हमने कहा आपको टिप क्यों चाहिए, आपको तो गवर्नमेंट की सैलरी मिलती है इतनी अच्छी. सो ही सेड मुझे सारे घर वाले देते हैं पैसा, आप भी दीजिए. हमने कहा हम नहीं देंगे, आपको सैलरी मिल रहा है तो हम क्यों दें टिप. सो ही केप्ट इन आर्गुइंग एंड फोर्सिंग अस कि आप दो. हमने कहा हमने नहीं देना है आपको पैसा. एंड ही लुक्ड इनटू आवर आईज एंड वी सेड नो मींस नो, वी आर नॉट गोइंग टू गिव यू. ही लेफ्ट. अगर हम ऐसे किसी की बात से फोर्स होके ये सब चीज़ें करने लग जाएंगे, एक बार ही 200 रुपए देंगे, फिर बारी बारी 200 रुपए देंगे, दैट्स हाउ वी स्टार्ट ब्राइबिंग इन अवर सोसाइटी. वी हैव टू लर्न हाउ टू से नो, व्हेन टू से नो, व्हाई टू से नो. लीव अपार्ट एनीथिंग फॉर आर ओन बेनिफिट, फॉर आर हैप्पीनेस, फॉर आर जॉय, वी नीड टू से नो. जब हम नो कहते हैं तब हम खुद के लिए जीते हैं और औरों को भी खुद के लिए जीना सिखाते हैं. दैट मीन्स वी लर्न हाउ टू लिव फॉर आवर ओन हैप्पीनेस एंड वी ऑल्सो हेल्प अदर्स बिकमिंग इंडिपेंडेंट. लाइक बहुत सारी गर्ल्स और बहुत सारे बॉयज शादी करते हैं. पूछो शादी क्यों कर रहे हैं, क्योंकि पेरेंट्स कह रहे हैं. They want to get the love marriage, but they end up in having arranged marriage. Finally, adjustment नहीं होता है और ultimately पूरा family effect होता है. आपने ऐसा decision क्यों लेना जिससे family disturb हो रहा है? क्यों नहीं आप कह सकते कि मैंने नहीं करनी है उस जगह शादी? पूरा family का life at stake लगाने की बजाय learn to say no. It may seem difficult initially, but ultimately everybody will realize कि आप उस जगह शादी करने जा रहे हैं जहां आप खुशी नहीं हैं, और उस रिश्ते को निभाने की कोशिश करेंगे जिसका तो कोई रिजल्ट ही नहीं है. Like हम सब ने देखा होगा, हमने भी अपनी लाइफ में ऐसा किया होगा. क्यों कर रहे हो आप ऐसा? आप खुद तो कर लिए, एटलीस्ट अपने बच्चों को मत ज़बरदस्ती कराइए. एंड आई हैव ऑल्सो सीन लाइक हम में से कितने लोग ऐसे करियर में हैं जिसमें हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है, फिर भी उसी से पैसा कमा रहे हैं. क्यों? क्योंकि वही अब हमारा जरिया और कोई वे आउट नहीं है. ओके, आप अपनी लाइफ में मत नहीं कर पाए, बट आप अपनी रिलेटिव्स, अपने फैमिली वालों के लिए, अपने बच्चों के लिए तो हेल्प कीजिए. उनको ना कहना सिखाइए, गलत बात के लिए ना, जो सही बात है उसके लिए हाँ. एक और चीज़ होती है, जब हम सोचते हैं कि हाँ कहें या ना कहें और कंफ्यूज हो रहे हैं और हमें नहीं समझ आ रहा है कि क्या कहें, यू कैन ट्राई दिस थिंग. आई हैव ट्राइड एंड इट हैज़ वर्क्ड फॉर मी एंड फॉर मेनी पीपल, इट मे वर्क फॉर यू आल्सो. आपको डिसीजन लेना है कि मुझे इस चीज़ के लिए हाँ करना है कि ना करना है, तो आप ये सोच लीजिए कि जो मैं चीज़ करने जा रहा हूँ या जा रही हूँ, उससे फ़ायदा मेरा है कि दूसरे वाले का भी है. अगर दोनों का ही फायदा है तो गो अहेड, डू इट. अगर कोई आप एक ऐसा काम कर रहे हैं जिससे आपका फायदा है और किसी दूसरे का नुकसान है या दोनों का ही नुकसान है, तो प्लीज डू नॉट डू इट. लाइक लेट्स टेक एन एग्जांपल ऑफ हैविंग अल्कोहल. इफ योर फ्रेंड इज फोर्सिंग यू टू हैव अल्कोहल, सो इफ यू हैव अल्कोहल, इट मेक्स योर फ्रेंड हैप्पी, बट डज इट मेक यू एंड योर फैमिली हैप्पी? If yes, go ahead. If it makes you unhappy, if it makes you, if it upsets your family, then we should avoid it.
एज सिंपल एज दैट. विन विन सिचुएशन में जाना है हमने, कि जो भी हम काम कर रहे हैं क्या उससे फायदा हम दोनों पार्टीज का हो रहा है कि या सिर्फ मेरा फायदा हो रहा है. अगर दोनों का फायदा हो रहा है तो वी कैन गो हेड सिंपली, एंड दैट्स द वे वी कैन डिसाइड. अनदर थिंग आई विल सजेस्ट टू ऑल इज दैट कोई भी इंसान इस दुनिया में सक्सेसफुल विदाउट द हेल्प ऑफ अ मेंटर और टीचर या गाइड नहीं बना है. या तो अपनी लाइफ में एक गाइड ढूंढिए, मेंटर ढूंढिए या टीचर ढूंढिए आपका फिजिकल वर्ल्ड में जो आपको गाइड कर सके. बहुत सारी चीज़ों की विजडम हमें नहीं होती है. आपका मेंटर आपको गाइड कर सकता है. आप उसके साथ रह के सिचुएशन को समझना सीखिए, उसके साथ रह के अपने अंदर हिम्मत लाना सीखिए कि कैसे हमने ना कहना है. जैसे जैसे आप अपने मेंटर के कहने पे, उसके कहने पे समझेंगे सिचुएशन को, आप अपनी लाइफ में अपने डिसीजंस ले पाएंगे. यू विल बी एबल टू लिव योर लाइफ द वे यू वॉन्ट एंड यू विल बी एबल टू हेल्प अदर्स ऑल्सो लिव द लाइफ. So it's going to be a good, healthy, happy life. All you need is one good mentor. All you need is one good guide. All you need is one good teacher. And then see how that mentor is helping you out. Another thing which you can try at your place is whenever you are confused and you're not able to find an answer, you can chant Om Namah Shivaya Om. Say about 11 times or so and just say that, Lord God, I invoke for help. You can ask help for from Guru, your teacher. Om Namah Shivaya Om 11 times chant kijiye. Kahiye ki ye meri problem hai, Lord God, mere Guru, aur mujhe iska solution bataiye. And you will see the message will come to you. Agar aapko message mein aa raha hai ki no kaho is cheez ke liye, to please say it no. हिम्मत करके नो कीजिए. सो जो ओम नमः शिवाय ओम का चैंट है, वो जाप है, वो आपके अंदर हिम्मत देगा. और आप नो का नो कह पाएंगे, हाँ का हाँ कह पाएंगे. इतना पावर है इस सिंपल से मंत्रा चैंट में. सो यू कैन ट्राई एंड इफ यू गेट एनी कन्फ्यूजन, इफ यू वुड नीड एनी हेल्प, यू कैन ask Asta, you can ask for my number, you can contact our foundation. It's in Shaheed Udham Singh Nagar, Yog Vidya Pranik Healing Foundation Trust of Punjab. आप हमारे foundation में कभी भी visit कर सकते हैं और आके अपना कभी भी एक session ले सकते हैं, free demo session ले सकते हैं, और you can take a counseling session. Maybe we can be of some help. बहुत बारी लोग ना कहना नहीं सीख पाते हैं अपने आप पे. आपको एक हेल्प की ज़रूरत है तो आस्क फॉर हेल्प. हम जब भी किसी से हेल्प मांगते हैं, याद रखिए, हम उस दिन एक सीढ़ी ऊपर चढ़ते हैं ज़िंदगी में. जब हम किसी से हेल्प नहीं मांगते हैं तो हम ईगो के लेवल पे एक सीढ़ी ऊपर चढ़ते हैं. चॉइस इज़ योर्स. हमें लाइफ में ऊपर जाना है कि ईगो को ऊपर बढ़ाना है. इफ़ वी वॉन्ट कि हम अपनी लाइफ में ऊपर जाते हैं, जाना चाहते हैं, तो आस्क फॉर हेल्प. इट विल हेल्प यू इन बिकमिंग अ बेटर पर्सन. इट विल हेल्प यू इन बिकमिंग अ हैप्पी पर्सन. इट रियली वर्क्स. आस्किंग फॉर हेल्प रियली वर्क्स. अगर खुद से हमें नो नहीं आता है, बट अपनी लाइफ में अगर नो कहना सीख जाएंगे तो हेल्थ, मेंटल स्टेट, हैप्पीनेस, आपकी अपनी फैमिली लाइफ और एक आपकी सेल्फ डिग्निटी मेंटेन होगी. द सोसाइटी विल रिस्पेक्ट यू, द पीपल विल रिस्पेक्ट यू इफ यू लर्न टू से नो टू द थिंग्स विच अफेक्ट यू. इट्स अ सिंपल वर्ड. लेट्स लर्न इट इन दिस लाइफ. लेट्स लर्न इट फ्रॉम टुडे इटसेल्फ. स्टार्ट प्रैक्टिसिंग एंड यू विल सी दैट यू विल बिकम मोर हैप्पी. योर हार्ट विल स्माइल एंड विल से थैंक यू, तुमने मेरे बारे में भी सोचा. So try doing it, right? And now the part is for meditation. Meditation करेंगे हम. That is called as twin hearts meditation. इस meditation को क्यों करना है हमने? क्योंकि हमें कहीं ना कहीं अपनी life में ऐसी situation से निकलना है जहाँ पर हमें बहुत सारी power चाहिए.
पीस ऑफ माइंड चाहिए. पैसा आता जाता रहेगा बट पीस आता जाता नहीं रहता है. पीस को लाने के लिए हमें एफर्ट्स करना पड़ता है और उसके लिए हमें एक पावर चाहिए, शक्ति चाहिए, एम्पावरमेंट चाहिए. वो आती है मेडिटेशन से. एंड मेडिटेशन इज़ द ओनली वे जो हमें ये रास्ता दिखाती है कि हमें लाइफ में कहाँ कब अपने आप को बदलने की ज़रूरत है. सो मेडिटेशन इज़ वेरी इम्पोर्टेंट. आई होप ऑल ऑफ यू आर रेडी एंड एक्साइटेड अबाउट इट. राइट, इट्स अ डे ऑफ गुरु. गुरुवार है, नो थर्सडे इज अ डे ऑफ गुरु एंड वी ऑल नो दैट गुरु पूर्णिमा इज ऑल्सो कमिंग. सो हम एक और सेशन गुरु पे रखेंगे संडे को. राइट, मे बी बाय 9:30 और सो. सो आप लोग उस सेशन को भी ज्वाइन कर सकते हैं. सो एंड यू विल कम टू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ गुरु क्यों होना चाहिए लाइफ में. सो आज हम मेडिटेशन भी इसी चीज़ से करेंगे कि आज मैं अपने गुरु के साथ कनेक्ट होना है थ्रू ट्विन हार्ट्स मेडिटेशन. ट्विन हार्ट्स मेडिटेशन दो हृदय ध्यान, हमारा दो चक्रा खोलता है. वन इज हार्ट चक्रा, इस तरह से खुलता है. अदर इज क्राउन चक्रा, इस तरह से खुलता है. इट्स अ गाइडेड मेडिटेशन. आप सुनते जाएंगे और इसको फॉलो करेंगे और आप इस मेडिटेशन को कर पाएंगे. सो मेडिटेशन को करने से पहले हम छोटा सा एक वार्म अप सा बैठे बैठे ही एक्सरसाइज करेंगे. आइज को रोटेट करना है हमने विद द काउंट 12, 3, 6, 9 ऐसे क्लॉक वाइज फर्स्ट फिर एंटी क्लॉक वाइज. सो लेट्स रोटेट आर आइज 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12 towards left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Neck side to side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Up down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. अपर बॉडी को हम ट्विस्ट करेंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Now we will sit straight and keep your back straight. मेक श्योर कि आपकी पीठ जो है उसको सहारा ना हो, वो स्पाइन स्ट्रेट होनी चाहिए. टू हैव अ वंडरफुल एक्सपीरियंस ऑफ मेडिटेशन. थोड़ा सा डीप ब्रीदिंग करेंगे. सो इनहेल ऑल द रिलैक्सेशन, जेंटली स्माइल. एक्सहेल ऑल द स्ट्रेस. इनहेल पीस. Exhale all the hatred. Inhale love. Exhale all the anger. Inhale good health. Exhale all the diseases. Inhale good health. Exhale all the diseases. Inhale relaxation. Exhale all the stress. So this twin hearts meditation is called as date with God, date with your own guru. ये जो अगले 15-20 मिनट हैं ये बहुत ही खूबसूरत हैं आपके. इस 20 मिनट में आप आपके गॉड और आपके गुरु हैं. To make the best of it, just keep a gentle smile on your face. Be relaxed. Be happy. कि आज आप गॉड के गुरु के
दर्शन करने जा रहे हैं. सो वी स्टार्ट विद अ शॉर्ट प्रेयर टू द सुप्रीम बीइंग हुज डिवाइन फादर डिवाइन मदर अवर बिलवड एंड रिस्पेक्टेड टीचर ग्रैंड मास्टर चौकुक स्वी हिज गुरु लॉर्ड महागुरु जी मेलिंग गुरु नानक देव जी गुरु गोविंद सिंह जी All the holy gurus, holy masters, spiritual helpers, holy guides, archangels, to our higher souls and divine selves, we humbly invoke for your divine guidance, help, protection and blessing in order to experience bliss, happiness, joy and oneness with all. We thank you in full faith. हे परमपिता परमेश्वर सभी गुरुजन मेरे अपने गुरु मैं आपका आह्वान करती हूँ कि मुझे आज आप अपने साथ अपने दर्शन करवाइए और मुझे वो वननेस का एक्सपीरियंस कराइए. जेंटली स्माइल कीप योर टंग टू द पैलेट अपनी जीभ दानों से लगा के रखिए. अपने हार्ट चक्रा पे फोकस करते हुए जो सेंटर ऑफ द हार्ट है अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा खुशनुमा पल याद कीजिए जब आप बहुत बहुत खुश हुए हो. ऐसा पल जो आप दोबारा से जीना चाहते हैं. ऐसा पल जो आप चाहते हैं कि हमेशा आपकी लाइफ में आता रहे. और महसूस कीजिए कि आप उस पल को जी रहे हैं. Gently smile at your heart chakra. अपने heart chakra पे हल्का सा मुस्कुराइए. आप अपने crown chakra के ऊपर focus करते हुए अपनी ज़िंदगी का एक और ऐसा पल याद कीजिए जब आप फिर से बहुत खुश हुए हो. वो पल जो आपको आपके गुरु के दर्शन हुए हो. वो ऐसा पल जब गुरु ने आपका आपका हाथ थामा हो और कहा हो कि मैं हूँ तुम्हारे साथ. जस्ट स्माइल एट योर क्राउन चक्रा. बी हैप्पी अबाउट इट. योर गॉड योर गुरु इज विथ यू. नाउ रेज योर हैंड्स ऑन द चेस्ट लेवल. अपने हथेलियाँ इस तरह से बाहर की ओर निकालिए. इमेजिन द अर्थ इन फ्रंट ऑफ यू. आप अपने सामने सोचिए कि अर्थ एक छोटी सी बॉल के रूप में है आपके सामने. एंड वी विल ब्रेस द अर्थ विद द प्रेयर ऑफ सेंट फ्रांसिस ऑफ असीसी. असीसी के संत फ्रांसिस के हम एक प्रेयर के साथ इस धरती को ब्लेस करेंगे. अपने हार्ट चक्रा पे फोकस करते हुए मन ही मन मेरे पीछे दोहराइए. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. May my life, may my soul be blessed with lots of love. May every person, every being on the earth be blessed with divine love. Where there is injury, pardon. May every person be blessed with forgiveness, divine forgiveness. हर एक प्राणी हर एक जीव को उसकी गलती के लिए माफ़ी मिले. Lord God, please forgive me for my mistakes as I forgive all the ones who have hurt me. May peace and reconciliation be with everyone. Where there is despair, hope, doubt, faith. May my soul, may life be blessed with lots and lots of divine hope and divine faith. मैं और धरती पर रहने वाले सब जीव जंतुओं की जिंदगी में बहुत सारी आशा हो. परमात्मा में विश्वास हो. Where there is darkness, light. जहाँ कहीं भी हमारी ज़िंदगी में अंधेरा है उसको परमात्मा की रोशनी से भर दीजिए. हर प्राणी हर एक जीव में जीवन की ज़िंदगी में
बहुत सारी रोशनी इन द फॉर्म ऑफ नॉलेज, विजडम, क्लैरिटी ऑफ थॉट्स. और जो लोग डिप्रेशन में हैं, स्ट्रेस में हैं, उनकी लाइफ में भी बहुत सारी रोशनी भरते हैं. Where there is sadness, joy, जो लोग दुखी हैं उनकी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ हो. Blessings be to all. अब अपने क्राउन चक्रा पे फोकस करते हुए, धरती को इमेजिन करते हुए पीछे पीछे दोहराइए. From the center of the heart of God, let every person, every being be blessed with loving kindness, with great joy and happiness. हर एक प्राणी, हर एक जीव की जिंदगी में बहुत सारी खुशियाँ हो, खूब सारी मस्ती हो. With understanding, with peace, with harmony, with goodwill and the will to do good. आप अपने हार्ट और क्राउन चक्रा दोनों से आप फोकस करते हुए धरती को फिर से इमेजिन कीजिए और मन ही मन दोहराइए. From the center of the heart of God, let every person, every being be blessed with loving kindness, with great joy and happiness. हर एक प्राणी, हर एक जीव, मेरी सोल की अंदर भी बहुत सारी खुशियाँ हो, बहुत सारी मस्ती हो. With inner healing, with physical healing, with divine bliss, divine oneness be with all. सबकी सेहत बहुत अच्छी हो, सबकी जिंदगी से बीमारी दूर जाए और सब लोग मिलजुल कर इकट्ठे साथ रहे. Blessings be to all. अब अपने हाथों को धीरे से नीचे कीजिए और इमेजिन कीजिए कि आपके सिर के ऊपर एक ब्राइट स्टार है, चमकीला सितारा है, और उस सितारे को देखने की कोशिश कीजिए. हम 9 बारी ओम का जाप करेंगे. एक ओम से लेकर दूसरे ओम के बीच में कुछ 2 सेकंड का गैप देंगे और हम उस सितारे को देखने की कोशिश करेंगे. अगर आपको सितारा दिखता है, नहीं दिखता है, कोई मैटर नहीं करता, बट आप अपना ध्यान क्राउन के ऊपर रखिए, क्राउन चक्रा के ऊपर. तो वी स्टार्ट विद ओम. Your focus on the ground and let go.
धीरे से अपने शरीर में लौटिए, स्लोली कम बैक टू योर बॉडी. रेज योर हैंड्स ऑन द चेस्ट लेवल. अगेन इमेजिन द अर्थ इन फ्रंट ऑफ यू. लेट एवरी पर्सन, एवरी बींग ऑन द अर्थ बी ब्लेस्ड विद डिवाइन लाइट, डिवाइन लव, डिवाइन पावर, विद गुड हेल्थ, हैप्पीनेस, पीस, प्रॉस्पेरिटी, स्पिरिचुअलिटी एंड इल्यूमिनेशन. ब्लेसिंग्स बी टू ऑल. अब आप अपने पैरों की तलियां या बेस ऑफ द स्पाइन, रीढ़ की निचली हड्डी से और फोकस कीजिए और इमेजिन कीजिए कि आपकी पैरों की तलियों से रोशनी निकल कर धरती की 10 फीट की गहराई तक जा रही है और इस रोशनी को धरती में छोड़ते हुए बोलिए, मे मदर अर्थ बी ब्लेस्ड विद डिवाइन लाइट, डिवाइन लव, डिवाइन पावर. मे मदर अर्थ बी रीजनरेटेड. मे मदर अर्थ बी रीवाइटलाइज्ड. ब्लेसिंग्स बी टू मदर अर्थ. आई एम रूटेड एंड कनेक्टेड टू मदर अर्थ. माय रूट्स आर डीप डीप इनटू मदर अर्थ. मे मदर अर्थ बी ब्लेस्ड विद गुड एयर, गुड वाटर, good soil and good people. We'll say thank you to the Supreme Being, our teacher, Grandmaster Chokok Sui, Lord Mahaguruji Meli, Guru Nanak Dev Ji, Guru Gobind Singh Ji, all the Holy Gurus, Holy Masters, Spiritual Helpers and all the great, great ones. We thank you for illumination, for oneness, for bliss and for healing. We thank you. Slowly, gently rub your hands, open your eyes with a big, big smile and say, I am happy, I am healthy, my body is healthy, I am happy and healthy. Gently massage your head, your face, your arms, your whole body. And if you like the meditation, please give your feedback to Asta, or you can send a message on my account. You can take the details from Asta about our center. आप आस्था से डिटेल्स ले सकते हैं. आप प्राणिक हीलिंग के बारे में पूछ सकते हैं. हमारा सेंटर है शहीद उधम सिंह नगर में 308. Anybody is welcome to come here for meditation. We do not charge. आप कभी भी आके 10 से 6 के बीच में हमारे यहाँ पे मेडिटेशन कर सकते हैं. यू कैन कम फॉर काउंसलिंग सेशन, यू कैन कम फॉर अ हीलिंग सेशन. आपको कभी भी लगता है कि आपकी बॉडी स्ट्रेस में है, एंगर है, इरिटेशन है, एंग्जाइटी है, वरी है, तो आप आके हमारे से हीलिंग का एक सिटिंग लेके देखिए. प्राणिक हीलिंग इज़ एन एडवांस फॉर्म ऑफ हीलिंग. हम बिना छुए, बिना दवाई दिए, एक फीट, दो फीट की दूरी पे, डिस्टेंस में आपका हीलिंग करते हैं और आपको रिलीफ मिलता है देन एंड देयर. आप प्राणिक हीलिंग के बारे में यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं. देयर आर मेनी वीडियोस ऑन प्राणिक हीलिंग और आप इसका एक्सपीरियंस कर सकते हैं. आप एक बार सेंटर विजिट करके देखिए. वी जस्ट से दैट यू डू नॉट हैव टू सफर व्हेन वी हैव अ सोल्यूशन एंड द सोल्यूशन इज ऑल नेचुरल. जब आप अपनी ज़िंदगी को खुशनुमा, सेहतमंद बना सकते हैं बिना दवाई के, बिना किसी चीज़ के लिए कोई प्रॉब्लम मेजर है, तो फिर बिल्कुल आपको मेडिसिन लेना है, ट्रीटमेंट भी करवाना है डॉक्टर से. बट छोटी मोटी बात के लिए आपको परेशान नहीं होना है. यू जस्ट गेट द हीलिंग ऑफ योर चक्रास. अपने चक्रास बैलेंस करवाइए, अपना ऑरा क्लीन कराइए. सिर्फ ऑरा क्लीन कराने से ही हमारी लाइफ की बहुत सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है. तो विजिट कीजिए प्राणिक हीलिंग सेंटर इन जलंधर, 308 शहीद उधम सिंह नगर. एक बारी आप मास्टर की वॉइस में आके मेडिटेशन करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा. और हम फिर से ये कहेंगे कि अगर मैं ये कहूँ कि मेरे से कोई पूछे, 5 साल पहले मुझे ना कहना आता था तो मुझे नहीं आता था, मुझे सिर्फ हाँ कह के लोगों को खुश करना आता था, मुझे अपनी खुशी पता ही नहीं थी. प्राणिक हीलिंग ने हमें बहुत कुछ सिखाया है, अपने लिए जीना सिखाया है, अपने घर वालों की अच्छी लाइफ बनी है, हमारी सोसाइटी में एक अच्छा नेम है, पीपल रिस्पेक्ट अस. इट्स ऑल प्राणिक हीलिंग की टीचिंग्स फॉलो करके, बिकॉज प्राणिक हीलिंग इज अ वे ऑफ लाइफ.
जस्ट बाय प्रैक्टिसिंग द सिंपल वेज आप अपनी लाइफ अपनी फैमिली की लाइफ अच्छी कर सकते हैं. वी जस्ट से दैट वी लिव ओनली वंस एंड वी हैव वन लाइफ, मेक द बेस्ट ऑफ इट. इट इज़ मेंट टू एंजॉय, इट इज़ मेंट टू फील द ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड. सो व्हाई टू सफर. कोई भी प्रॉब्लम है आप प्राणिक हीलिंग के लिए कॉन्टैक्ट कीजिए. वी हैव सेंटर्स ऑल ओवर पंजाब. हमारे पास सेंटर है जलंधर, लुधियाना, धूरी, चंडीगढ़, अमृतसर, नवाशहर, अलग अलग जगह सेंटर हैं. आप ट्राई कर सकते हैं. इनफैक्ट ऑल ओवर इंडिया वी हैव सेंटर्स इन 19 स्टेट्स. सो आप कहीं पे भी प्राणिक हीलिंग सर्च करके अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले सकते हैं. फ्रॉम सिंपल कोल्ड कफ टू कैंसर टू कोविड to stress, anxiety, anger, for every problem we have the solution. All you need to do is just make an effort, give a call or come over to the center. Or for more details, you can ask Asta also. You can even give the feedback, how do you like the session? If anything else you want in a session, please ask Asta, we can have the session on that. So you can give your feedback, you can give your suggestions to Asta. And let's say thank you to Asta. You know, she's putting a lot of efforts for all of us to make this lockdown period very fruitful and useful for all of us, with lovely sessions on the whole group. Every day we have so many wonderful sessions going on, right? So hope you all had a nice time, you enjoyed the meditation, and you have learned how to say no. From now onwards, When you are getting hurt, you are getting affected, you will just say no. आप अपने आप को सफर नहीं होने देंगे, आप अपने आप को hurt नहीं करेंगे. Bye bye, enjoy your evening, make the best of it, have a nice evening ahead. Bye.